आखिर इस्लाम में छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने को क्यों कहा गया है? साइंटिस्ट ने जब छींक पर रिसर्च की तो हैरत अंगेज रिजल्ट सामने आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के मुताबिक छींकने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए और सुनने वाले को यरहमुकल्लाह। छींक एक मामूली चीज नहीं बल्कि अल्लाह की एक बड़ी नेमत है। जब हम छींकते हैं तो हमारा दिल एक सेकंड के लिए रुक जाता है और फिर दोबारा धड़कता है। यही वजह है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह कहकर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। मेडिकल साइंस भी मानता है कि छींकना हमारे लिए कितना फायदेमंद है। एक छींक में लगभग 1 लाख कीटाणु बाहर निकल जाते हैं। इसके अलावा छींक हमारे फेफड़ों को साफ करती है और फंसी हुई गंदगी या एलर्जेंस को बाहर निकालती है।